नमस्कार, मैं डॉक्टर प्रियदर्शी, सीनियर कंसल्टेंट पल्मोनोलॉजिस्ट, फेलिक्स हॉस्पिटल। आप सबका होली में हार्दिक अभिनंदन करता हूं और होली की अग्रिम बधाई देता हूं। सबको पता है होली में हम सब एक दूसरे से मिलेंगे, रंग भी चलेंगे, लेकिन हमें कुछ खास चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। रंग दो तरह से यूज होते हैं, चाहे वो गुलाल या ड्राई फॉर्म ऑफ कलर समझें, और दूसरा वेट फॉर्म ऑफ कलर जिसे हम ऑफ कोर्स पानी में मिला के यूज़ करते हैं। जो ध्यान देने की बात है वो ये है कि जो ड्राई कलर्स हैं, गुलाल, हर्बल गुलाल बेटर है, हमेशा यूज़ करना चाहिए। और जो बाकी की गुलाल हैं जिसमें कि मतलब केमिकल्स ज़्यादा यूज हो रहे, जो सिंथेटिक हैं, उसमें हमें विशेष परेशानी होती है, क्योंकि वो सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर्स की तरह हवा में तैरता है। और अगर हम क्लोज स्पेस में गुलाल उपयोग कर रहे हैं जिसमें लोग ज़्यादा हैं, तो एक्चुअली वो श्वास में उतरता है और उससे वही परेशानियां शुरू होती है जो कि हमारा एयर पोल्यूशन में गंभीरता से हम लोग उसकी बात करते आ रहे हैं। एयर क्वालिटी इंडेक्स काफ़ी पुअर होता है सस्पेंडेड पार्टिकुलेट मैटर्स के साथ। जो एयर अंदर जा रहा है वो केमिकल इरिटेंट्स की तरह उसका केमिकल रिएक्शन होता है, जिससे कि ब्रोंकाइटिस, ट्रैकियाइटिस या जो एयरवेज हैं उनका इन्फ्लेमेशन होता है और उसके तमाम लक्षण आते हैं जो कि सांस की परेशानी कराता है, जैसे कि खांसी हो, बलगम आना हो या सांस फूलना हो, टाइटनेस ऑफ चेस्ट हो। तो ये सब शुरुआती लक्षण हैं। उन भाई बहनों को ज़्यादा दिक्कत होती है जिन्हें सांस की पहले से समस्या है, जैसे अस्थमा, सीओपीडी, इंटरस्टिशियल लंग डिजीज़ या हाइपर सेंसिटिविटी निमोनाइटिस। तमाम तरह की जो क्रोनिक रेस्पिरेटरी डिजीज़ेज़ हैं, एक्चुअली वो इससे एग्रावेट हो जाते हैं या बिगड़ जाते हैं। तो हमें बचना चाहिए। डायरेक्टली इनडायरेक्टली लोगों को ये बताना भी चाहिए और तमाम लोगों को भी समझ में आना चाहिए कि जिन्हें सांस की तकलीफ़ है उन्हें गुलाल से ये सब दिक्कत बढ़ सकता है। जो दूसरे रंग यूज होते हैं वो वेट कलर्स हैं। इसमें श्वास की दिक्कत तो उतनी नहीं होती, लेकिन ऑफ कोर्स इसमें हेवी मेटल्स के काफ़ी यूज होते हैं, सिंथेटिक कलर्स हैं। और तो और आजकल तो लोग सिंथेटिक डाइज या स्प्रे पेंट्स का यूज करते हैं, जो कि एकदम वर्जित है। हमें इससे दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए, क्योंकि उससे न सिर्फ स्किन बल्कि आई के काफ़ी समस्या हर साल मिलते हैं। तो दोस्तों, हमें इन चीज़ों को ध्यान रखते हुए सेफ और सेहतमंद होली मनानी चाहिए। मैं एक बार फिर आप सबका धन्यवाद करता हूं। इसी के साथ वेरी हैप्पी होली। हेल्थ से जुड़ी ऐसी कई और जानकारी के लिए फेलिक्स हॉस्पिटल के YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने सवाल कमेंट बॉक्स के जरिए हम तक पहुंचाएं। और डॉक्टर की अपॉइंटमेंट के लिए दिए गए नंबर 9810455953 पर संपर्क करें।